प्लीज गाइस, ये देखिए तोता कैसे बात कर रहा है। मेला जाने के बारे अरे में बातें साले कर तू रहा कहे है। हमारा मेला ना देखिए लगे कैसे। वहाँ मातम होता है, कहूँ तू देख के डराए ना जा। अपने डरपोक दोस्तों का तो लाई अब देखिए ये बोल रहा है कि सब ना डराते ये दोस्तों के मातम बारे में हाँ बता रहा है कि हमारे दोस्त के दोस्तों बारे है, में। देखिए हमारे दोस्त दोस्तों आपको मातम देखिए से क्या ना होता है, ये डराते हो, देखिए। सब शेर हुए हैं। जा देखा हमारे दोस्तों ये भाई ये आओगे। दो अपने दोस्तों के बारे में बता रहे हैं। से हाँ यार, कल यहाँ देखिए करबला तोता मेला कैसे चला मजा ले रहा गए है इन दोस्तों और का। तबीयत खराब हुई गई। मातम तो ना देख ले रहे मेला देखिए अभी ऐसे देखे बोलेंगे तो कि रहे हम लोग नहीं। यहाँ से चुपचाप चले जाते हैं। हाँ तू तो कहत रहा था दोस्तों शेर हुए, ये तो सारे बिलार नहीं करेंगे। तो जब बात किया भाई, ये देखिए कैसे क्या सारे तू हमारे दोस्तों के हरदम बेइज्जती करत रहा। बेचारे ये लोग यहाँ से चले ए गए। भैया ये रुका, देखिए, बैठा हुआ बैठने के लिए बोले लेकिन चले गए।